Hello guys, welcome to Review and Remedy. So this is a video review of Stodal Plus कफ सिरप। ये कफ सिरप जो है SPL का प्रोडक्ट है जो कि काफ़ी फेमस है अपनी होम्योपैथी मेडिसिन के लिए। अब मैं इस कफ सिरप के बारे में आपको बताऊं तो ये 180 ml की बॉटल है और इसका जो प्राइस है इट्स अराउंड 135 रुपीज़। ये आपको ईजिली अवेलेबल किसी भी आपको मेडिकल शॉप में ये मिल जाएगी और अगर आपको नहीं मिलती तो आप ये उनसे मंगवा भी सकते हैं किया है। अब मैं आपको इसका यूसेज बताऊं बाकी मेनली एक स्टोडल कफ सिरप जो है ये ड्राई कफ के लिए है। इट्स नॉट कि आपको वो कोल्ड एंड फ्लू वाली जो खांसी हो जाती है उसमें आप मत यूज़ कीजिए। बट काफ़ी बार क्या होता है कोल्ड एंड फ्लू के बाद हमारे काफ़ी टाइम तक खांसी रहती है इवन, तो उस केस में आप इस कफ सिरप को यूज़ कर सकते हैं। जो स्मोकर्स कफ होता है आप उस केस में से यूज़ कर सकते हैं। इवन अगर आपको थ्रोट इन्फेक्शन है तो आप ये कफ सिरप यूज़ कर सकते हैं। इसमें जो है 12% अल्कोहल कंटेंट है, लाइक आप देख सकते हैं। तो ये इसका जो टेस्ट है वो स्वीट कफ सिरप जैसा नहीं है जैसे लोगों के बाकी कफ सिरप में जो है स्वीट फ्लेवर्स के होते हैं उसमें हनी वगैरह होता है, ये वैसा नहीं है। इसको आप पियेंगे तो आपको अल्कोहल वाला फील आएगा कि आप वो पी रहे हैं। बाकी मैं बताती हूँ इसको आपको लेना कैसे है। ये कफ सिरप जो है लाइक आप 1/2 स्पून 1 कप ल्यूकवार्म वाटर में लें तो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। इसमें मेंशन भी है कि आप जो है इसको ल्यूकवार्म वाटर में लें। और बाकी ये प्रोडक्ट मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने इसे रेगुलरली यूज़ किया है जब मेरे को थ्रोट इन्फेक्शन हुआ था। इसने बहुत अच्छे से क्योर किया वो। मैं ये प्रोडक्ट आपको हाईली रिकमेंड करूँगी, बिजनेस फील भी नहीं होगी इसे लेने के बाद। सो आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। सो फॉर मोर रिव्यूज़ एंड मोर रेमेडीज़ कीप वॉचिंग एंड कीप सब्सक्राइबिंग। थैंक यू सो मच, हैव अ गुड डे।